और बारिश के कारण गिरा तापमान। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी व मैदानी इलाकों में बारिश के कारण ठंड दोबारा लौट आई है। प्रदेश में पिछले 24 घंटे में करीब सभी जिलों में बारिश हुई। सबसे अधिक बरसात फरीदाबाद में हुई। एक ही दिन में 7.2 mm बरसात होने से जनवरी में बरसात का सूखा 82% से घटकर 13% आ गया है। बारिश के कारण तापमान अधिकतम 21 डिग्री व न्यूनतम 10 डिग्री के आसपास रहा और आने वाले दिनों में भी तापमान और गिर सकता है। बता दें कि लगभग 31 लाख हेक्टेयर में खड़ी गेहूं, चने और सरसों की फसल के लिए यह बारिश अच्छी है। इसके अलावा माता वैष्णो देवी गुफा क्षेत्र में भारी बर्फबारी से भैरो घाटी तक की रोपवे, हेलीकॉप्टर और बैटरी कार सेवा रोकनी पड़ी। इसके अलावा जम्मू किश्तवाड़ रामबन रोड को भी बंद करना पड़ा। आपको बता दें कि बर्फबारी का लुत्फ उठाने पड़ोसी राज्यों से भारी संख्या में लोग शिमला व मनाली के लिए निकले, जिसके कारण रास्तों में जाम लग गया, जिसके कारण ही प्रशासन को वाहनों पर रोक लगानी पड़ी। ब्यूरो रिपोर्ट, हरियाणा ब्रेकिंग।